टीवी के संस्कारी बहू ने रियलिटी शो में की थी शादी, सुहाग रात भी मनाई, 2 महीने में हो गया तलाक। रियलिटी शो बिग बॉस काफी खबरों में रहता है। शो में झगड़े, किस और शादी सब कुछ देखने को मिलते हैं। एक्ट्रेस सारा खान शो में आई थी। उनका शो में अली मर्चेंट के साथ अफेयर शुरू हुआ और मामला इतना आगे बढ़ा, बिग बॉस के घर में ही उनकी शादी करवाई गई। उस वक्त शो की टीआरपी बढ़ गई। 2010 में सारा खान ने बिग बॉस में हिस्सा लिया था। शो में अली मर्चेंट भी थे। दोनों की धूमधाम से शादी हुई थी। बिग बॉस हाउस को शादी का घर के तौर पर डेकोरेट करवाया गया था। घर वाले लड़के वाले और लड़के वाले बने थे। उनकी शादी को लेकर खूब धूम मची थी। इसके बाद खबरें आई कि दोनों ने शो में सुहाग रात मनाई। रिपोर्ट के मुताबिक बिग बॉस ने उन्हें एक रूम में वेलकम किया और उसमें लिखा था जस्ट मैरिड। कमरे को फूलों से सजाया गया था। इस एपिसोड को काफी अटेंशन भी मिली थी। हालांकि सारा और अली की शादी नहीं चल पाई थी। बिग बॉस से निकलने के बाद 2 महीने के बाद उन्होंने तलाक लिया। सारा खान ने अली पर चीटिंग के आरोप लगाए थे। टीवी सीरियल से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए हमारे चैनल टेलीटल्स।